दोस्तों ये लेक्सिस है 430 2005 मॉडल है। कस्टमर का कंप्लेंट है कि वो गाड़ी वॉशिंग पे लेके गया, वॉश कर रहा था, वॉश के बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो अभी हम देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो अभी जो गाड़ी है इसमें चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा है, इसका रेडिएटर फैन भी डायरेक्ट है और कोई स्टार्टर का कोई सिग्नल नहीं है, यानी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तभी हम इसको बारीकी से चेक करेंगे एक एक चीज़ के इसमें क्या फॉल्ट है। बिल्कुल स्टार्ट नहीं हो रहा है, रेडिएटर फैन भी डायरेक्ट हुआ है और ये वॉशिंग के बाद इसमें ऐसा हुआ है। तो सबसे पहले इसको चेक करते हैं फ्यूज़। चेक इंजन लाइट भी नहीं आ रहा है। ये लेफ़्ट साइड हेडलाइट के साथ जो फ्यूज़ लगे सबसे पहले इसको चेक करते हैं। बाद में बैटरी के साथ जो मेन फ्यूज़ है इसको भी चेक करते हैं और कंफर्म करते हैं कि इसका जो इंजन लाइट है पहले से ख़राब है या इस वजह से जो फॉल्ट आया इस वजह से इसमें कोई मसला आया है। तो स्टेप बाय स्टेप चेक करते हैं। सबसे पहले गाड़ी के अंदर जितने फ्यूज़ है सबको चेक करते हैं। यहाँ पे सारे फ्यूज ठीक है। अभी चेक करते हैं ड्राइवर साइड के फ्यूज। इसमें 4 जगह पे फ्यूज आते हैं। ट्रंक में फ्यूज आते हैं, ड्राइवर साइड में, पैसेंजर साइड में, बैटरी के साथ। ट्रंक का तो नहीं हो सकता है क्योंकि वहाँ पे कोई ऐसा इशू नहीं है फ्यूज का। ये 2 मेन फ्यूज़ है 2 जगह में। इसको पहले चेक करते हैं स्टेप बाय स्टेप, एक एक चीज़ को डायग्नोस करते हैं और चेक करते हैं। यहाँ पे किसी ने कपड़ा लगाया है तो उसके लिए जगह नहीं छोड़ा है। अब इसको कट करते हैं। फिंग किया है किसी ने। तो फ्यूज़ तकरीबन सारे सही है। अभी स्कैन टूल लगाएंगे, देखेंगे कोई कोड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। गाड़ी के अंदर जितने फ्यूज़ है सब कुछ चेक किए। कोड भी कोई नहीं आ रहा है। तो अभी निकालते हैं स्टार्टर रिले। ये ग्रीन वाला जो है ये स्टार्टर का रिले है, इसको निकालते हैं और यहाँ से हम डायग्नोज शुरू करेंगे कि स्टार्टर डायरेक्ट चलता है कि नहीं चलता है।
ये रिले थोड़ा सख्त होता है खोलने में, थोड़ा सा मामूली सा टाइम लगेगा। रिले को निकाल दिया। ये स्टार्टर रिले है बैटरी के साथ, ग्रीन कलर का। स्टार्टर का वायर है, कोई सिग्नल नहीं आ रहा है। टेस्टर को मैंने पॉजिटिव पे लगाया है, स्टार्टर से कोई बैकअप करंट नहीं निकल रहा है। तो इसका कोई मेन पावर का इशू है, मेन पावर का इशू हो सकता है या स्टार्टर का इशू हो सकता है। ये इंजन ग्राउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है, कितना बारीक लाइट चलता है। तो फॉल्ट पकड़ लिया, इसका इंजन का ग्राउंड का मसला है। शायद किसी ने इसका अल्टरनेटर चेंज किया, इसका इंजन ग्राउंड अल्टरनेटर के साथ लगा होता है। शायद किसी ने इसका अल्टरनेटर चेंज किया और ग्राउंड को सही तरीके से टाइट नहीं किया। इसका जो मेन ग्राउंड है वो इंजन के साथ लगा होता है, वो लूज हो सकता है। उसने 1 महीने पहले शायद अल्टरनेटर चेंज किया था। बहुत मामूली स्पार्क कर रहा है जब स्टार्ट करते हैं, तो इसमें ग्राउंड का इशू है। तो सबसे पहले इसको ग्राउंड को रिपेयर करते हैं और गाड़ी को चेक करते हैं, रिले को वापस फिक्स करते हैं। तो कभी कभी मामूली फॉल्ट होता है, लेकिन आदमी को कंफ्यूज में डाल देता है कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो इसमें ग्राउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। इसका अल्टरनेटर के नीचे ग्राउंड लगा है, मैं आप लोगों को सही तरीके से नहीं दिखा सकता। तो मैं उसको टाइट करता हूँ और फिर गाड़ी को चेक करता हूँ। तो दोस्तों, गाड़ी को टाइट करने के बाद अभी गाड़ी स्टार्ट है, चेक इंजन लाइट भी ऑन हो रहा है और पंखा रेडिएटर फैन जो पहले डायरेक्ट था वो भी सही हो गया। तो सिर्फ इंजन ग्राउंड का मसला था, या अल्टरनेटर के साथ लगा होता है। अभी पंखा भी डायरेक्ट नहीं चल रहा है, क्योंकि जो इंजन का मेन ECU है, इसको इंजन से ग्राउंड जाता है। इंजन के मेन ECU को ग्राउंड नहीं मिलेगा, स्टार्टर को ग्राउंड नहीं मिलेगा, तो गाड़ी में यही मसला आता है। तो ये चेक इंजन लाइट भी अभी APR हो गया और गाड़ी स्टार्ट हो गया। वीडियो देखने का शुक्रिया।